अलहमदुल्लादुल्लि नहमदु हो वनस्तायीफ आति फलाजिल

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم करीमिनदिन फिलदि मुहम्मदिन फिलत वसल अलाबर मोहम्मदिन फ़िलकबूर वसल अला जसद महमदिन फिलजसाद वसल अहम्मदिन फिलरवा ग्रामी कदर मुआज़ हाजिरी मेरे वाजिबल बुज़र्गों और अज़ीज़ नौजवान साथियों मैंने आपके सामने कुरान मजिद फुरक़ान हमद में से एक आयत करीमा तिलावत की है रबलाल से दुआ है कि वो ज़ात बुज़र्गोबर तर मुझे इसकी रोशनी में सही सही कहने की और समझाने की तोहफ़ी का ताफ़रमाए फिर अल्लाह रब्बुल रब्ल की ज़ात इस मुख्तसर वक्त में जो कुछ कहा सुना जाए इस कहने सुनने को महज अपनी रज़ा के लिए अपनी बारगह में कबूल मंजूर फरमाए हम सब की निजात और हिदायत का मगफरत का ज़रिया और सबब बनाए मेरी आज की मुख्तसर गुजारशात का मौजू और औरवान सदना के अकबर रज़ी अल्लाह की आज़मत और मनकबत है यौनवान है इसी से मुत्ल चंद बातें अर्ज़ करनी हैं अल्लाह रब्ल सही सही कहने की समझाने की समझने की आमल करने की तहफ़े का ताफर्मा सैयदना सदना सिद्दीक़ अकबर रजी अल्लाह आपका इसमें गिरामी अब्दुल्ला है अबू बकर आपकी कुन्नियत है मरूफ़ आप अबू बकर से हैं आपके वालिद का नाम उस्मान बिन आमिर है और उनकी कुन्नियत अबू कोहाफ़ा थी तैमी ख़ानदान से सदना सिद्दीक़े अकबर रज़ी अल्लाह तू का ताल्लुक है आठवीं पुश्त में जनाब रसूल सल असलम से सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह की रिश्तेदारी हो जाती है सदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह पेशे के अतबार से बहुत बड़े ताजर थे मक्का में मरूफ़ थे और पढ़े लिखे शुमार होते थे सदना सिद्दी के अकबर रजील् अपने ख़ानदान में मुनसफ माने जाते थे जो फैसला आप फरमा दें फिर उसको कोई चैलेंज नहीं करता था उसको कबूल कर लिया जाता सयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तुकी राय के खिलाफ खानदान में अगर किसी और की राय होती भी तो लोग उसे नज़रअंदाज कर देते सदना के अकबर रज़ी अल्लाह की राय के सामने उसे कोई अहमियत ना दी जाती सदना सिद्दीक के अकबर रजी अल्ला शुरू से ही पाक थे सारी ज़िंदगी बदकारी नहीं की इस्लाम से पहले जबकि हुसन भी था गोरा रंग था मालदार थे और वहां अरब में जना और शनाब दो चीजें आम थी बहुत ही आम थी और इसकी कोई मुजम्मत नहीं होती थी उनके यहां लेकिन सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह सारी जिंदगी शराब से भी बचे रहे और जना से भी बचे रहे फिर इसी तरह आरब में बुतों की इबादत होती थी और बहुत ज्यादा थी बहुत ज्यादा थी लेकिन सैदना सिद्दीकी अकबर रजी अल्लाह त सारी जिंदगी इससे बचे रहे कभी भी गैर अल्लाह के सामने सर नहीं झुकाया अल्लाह ने महफूज रखा फयाज भी थे खर्च करने वाले थे इस्लाम से पहले ही अपने ज़ाती पैसों से मक्का में मुसाफ़रों के लिए एक मेहमान खाना तैयार कर दिया था जहां आकर के मुसाफिर ठहरें कयाम करें उनके खाने पीने का इंतज़ाम मुफ़्त और फ़री अपनी तरफ से करते थे ये सारी सिफ़ात अगर गौर किया जाए ये सारी सिफ़ात ये सारी ख़ूबी ये सारे कमालात खला के आलम रबल ने सैयदना सद्दी के अकबर रज़ी तू में रोज़े अव्वल ही से इसका फ़ैसला फरमा दिया था सैदना सिद्दीक अकबर रजील्ला तू को जनाब रसूल सल्लासम हु की रफाकत के लिए रोज़े अव्वल से ही चुन लिया गया था इसका इंतखा पहले ही अल्लाह ताला की तरफ से हो गया था और ये बात कोई ऐसी नहीं बल्कि तौरात में इंजील में में सयदना के अकबर रजी अल्लाह सिफात थी उनकी अलामतें लिखी हुई थी कि रसोल्ला सल्ला वसलम पर जो ईमान लाएंगे सबसे पहले और जो आपके साथ रहेंगे जो आपके बाद आपकी नयाबत जिनको मिलेगी उनकी सिफात क्या है चुनाचे सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह दफा सफर पर तशरीफ ले गए तो एक राहिब से मुलाकात हुई उसने हजरत को देखा देखकर कहने लगा कि आप सरजमीने हिजाज से आए हैं बताया मक्का से बताया खानदान बताया और कई सारी चीज़ें बतलाई तो फिर आखिर में कहने लगे कि अगर आप एक आखिरी सवाल है आप अगर वो मुझे मालूम कर लेने दें तो सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तुने फरमाया कि आप पूछें कहा कि आपकी नाफ के पास काला सा एक निशान होगा सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ने तस्दीक फरमाई उसने कहा कि अन करीब मक्का में एक नबी अल्लाह ताला की तरफ से मबूस होने वाले हैं अल्लाह पाक उनकी खिदमत के लिए और उनके रुफाका में आपको चुन लेंगे ये पहले से ही अल्लाह पाक ने सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तुम में जो सिफात रखी वो सिफात ऐसी थी कि जो रसूल्लासम के साथियों में होनी चाहिए सिहाबा कराम रिजवान अजमाइन सब मुतकी थे कुरान पाक में अल्लाह पाक ने उनके बारे में जिक्र फरमाया सब मुत्तकी थे लेकिन सिद्दी के अकबर रजी अल्लाह ततका थे मुत्तकियों से भी बढ़ करके अतका थे सब सच्चे थे लेकिन सिद्दी के अकबर रजी अल्लाह सिद्दी के अकबर थे सिद्दी के अकबर रजी अल्लाह देखें हम कहते हैं नबियों का आगाज पहले नबी आखिरी नबी पहले नबी सिद्ध हजरत आदम आले है सलाम आखिरी नबी जनाब रसूल वसल्लम बिल्कुल इसी तरह से रसूल सिहाबा में सबसे पहले पहली ईंट वो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवा दो साल या ढाई साल सैदना सिद्दीक अकबर रज छोटे थे आप वसल्लम ढाई साल ज्यादा उम्र थी आपकी सैदना सिद्दीक अकबर से आप वसल्लम के साथ पहली नमाज जमात में आपकी जोजाय मोहतरमा हजरत खदीजतुल्कबरा रजी अल्लाह तहा ने पढ़ी औरतों में सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाली हजरत खदीजतल्कबरा हैं और ग़ुलामों में सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाले आपके मुंह बोला बेटे हजरत जैद बिन हारसा रजी अल्लाह हु तला बच्चों में सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाले हजरत अली रजी अल्लाह आजाद मर्दों में सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाले सदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तो हजूर सल्लाम पर पहली नमाज जमात के साथ हजरत ने पड़ी और दूसरी नमाज सैदना सिद्दी के अकबर रजी अल्लाह ने हजूर के साथ पढ़ी सैदना के अकबर रजी अल्लाह तला जब हु पर ईमान लाए देखें आज ईमान आसान है आज ईमान मुश्किल नहीं है आसान है हम ईमान के माहौल में हैं, मुसलमानों के मुल्क में हैं इस्लाम की एक तारीख है इस्लाम चला आ रहा है लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबुव्वत और रिसालत का दावा फरमाया तो उस वक़्त कोई मामूली बात नहीं थी बहुत बड़ा चैलेंज था एक तो है कि भाई ये कहना है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ अल्लाह का रसूल हूँ अल्लाह हैं इसके साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहना ला इल्लल्लाह कहना कोई इला नहीं ये, ये कहना कि ये सामने तुम झुक रहे हो ये इनकी कोई हैसियत नहीं है नफा नहीं दे सकते नुकसान नहीं दे सकते इनकी कोई हैसियत नहीं ये ऐलान मामूली बात न थी ये बहुत ऊंची बात है और यही वजह थी कि वो अरब आपके जो लोग थे खानदान के लोग थे दूसरे लोग थे वो आपके दुश्मन हो गए इस मौके पर हुजूर अलैहिस्सलाम का साथ देना आपका कलमा पढ़ना आसान नहीं है सिर्फ साथ ही नहीं दिया ईमान नहीं लाए एक है कि ईमान लाकर चुपचाप होकर के जाकर के कहीं बैठ गए ईमान लाए आपकी रिसालत का इकरार किया और कहीं गोशे में जाकर के बैठ गए कि जब हुजूर का गलबा होगा देखा जाएगा फिर आप आ जाएंगे नहीं आप सल्लल्लाहु वसल्लम के साथ दुख दर्द के साथ ही चालीस हजार दिरहम जिस दिन सैदना सिद्दीके अकबर रजी अल्लाह तला हुजूर पर ईमान लाए हैं चालीस हजार दिरहम थे आपके पास जो हुजूर की खिदमत में पेश करती है चालीस हजार दिरहम थे जो हुजूर की खिदमत में पेश करती है या रसूल सल्लाह आपके लिए हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तहा की रिवायत है। फरमाते हैं कोई दिन ऐसा नहीं था कि सुबह शाम आप हमारे यहां नहीं तशरीफ लाते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम साथ सिद्दी के अकबर रज अनह के यहां आना जाना मुलाकात मुशावरत हालात ऐसे हालात में हुजूर का साथ देना और फिर छुप खुल कर नहीं खुलकर साथ देना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में तशरीफ लाए मुशरकिन टूट पड़े आप पर हमला कर दिया सैदना के अकबर रजी अल्लाह तत्ला मिली दौड़ते हुए अतक तो लोना रजन आई अकूल रबी अल्लाह क्या हो गया ऐसे इंसान को कत्ल करोगे जो कहता है मेरा रब है और जुर्म क्या है बस क्या था हुजूर को छोड़ दिया और सैदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तलान पर शुरू हो गए इतना मारा इतना मारा कि जब हज हाँ सयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तरह तशरीफ लाए आपको उठाकर बेहोशी के आलम में तो पूरे जिसम से खून बह रहा था कई घंटे इसी बेहोशी में गुजरे कई घंटे रात को जाकर के होश आया रात को जाकर के होश आया उस वक्त तो ऐसा इलाज ना था ऐसा माहौल ना था ऐसी तरक्की ना थी रात को जाकर के होश आया तो जैसे ही होश आया तो पहला लफ्ज ये कि हुजूर का क्या हाल है हुजूर का क्या हाल है देखो एक बात याद रखो जैसी कुर्बानी होती है वैसा ही सिला होता है जितनी बड़ी कुर्बानी होगी उतना ही बड़ा सिला होगा और अल्लाह ना कदरे नहीं है कदरदान है अल्लाह ना कदरे नहीं है कदरदान है रोज अव्वल से पहले दिन से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाना और आपने इरशाद फरमाया माया मैंने जिस पर भी इस्लाम पेश किया जिस पर भी इस्लाम पेश किया सब ने तरद किया सोचा किसी ने दलील मांगी किसी ने ऐतराज किया किसी ने इश्काल किया देखो मैं फिर बात अर्ज करता हूं कि हजरत ईसा आलह सलात तस्लीम और हुजूर के दरमियान कई सौ साल का जमाना है कई सौ साल का जमाना है इस इसलम आखिरी नबी है उसके बाद कोई नबी नहीं अब नबूवत और रिसालत कोई नहीं जानता क्या है शिरक का बाजार गर्म है फाशी और... यानी जना और दीगर चीजें आम हैं शराब आम है कोई नहीं जानता ऐसे भी एक आदमी कहते हैं कि मैं अल्लाह का नबी हूं अल्लाह ने मुझे नबूवत दी है मैं अल्लाह का रसूल हूं अल्लाह का फरिश्ता मेरे पास आया है उसने मुझे ये बात कही है और मुश्र कहते थे अल्लाह को नबी के लिए आप ही नजर आए हम में से कोई नजर नहीं आया हम में क्या कमी थी हमारी औलादें भी है हमें सरदार भी माना जा रहा है हमारा माल और दौलत भी है और आप हमारी ही तरह एक इंसान हैं जो खाते पीते हैं बाजारों में घूमते हैं कहां से आप नबी हो गए हम नहीं मानते चलो अगर इतनी बात भी होती तो शायद वो हजम कर लेते लेकिन आपको इसके साथ फरम लाइला है, ला इला है इला ला। कोई इला नहीं कोई इला नहीं सिर्फ अल्लाह है हाजत रवा मुश्किल कुशा नफा नुकसान के मालिक सिर्फ अल्लाह है अब यह बात उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही आप सल्लल्लाहु वसल्लम ऐसे में हुजूर का साथ देना और हुजूर पर पैसा सब कुछ लगा देना मामूली बात नहीं और फिर इस हद तक इस हद तक कि मार खाने के बाद होश आया तो पहला लफ्ज़ यह है रसूल्लाह का क्या हाल है मोहम्मद रसूल का क्या हाल है वालदा ने कहा कि बेटा कुछ खा पी लो आप अपनी हालत तो देखो कुछ खा पी लो दूध पी लो ये खा लो वो खा लो फिर उसके बाद कहा कि नहीं मैं उस वक्त तक अपने ऊपर हराम करता हूं जब तक के आंखों से हुजूर को ना देख लो अल्लाह अकबर मेरे अजीजों मेरे भाइयों ये बातें कहने में बड़ी आसान है बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ऊंची बातें हैं अल्लाह का सलाम जमीन पर सिद्दी के अकबर को आया अल्लाह का सलाम जमीन पर सिद्दी के अकबर को आया आसान नहीं है कोई बात तो है ना कोई बात तो है कोई चीज तो है ऐसे में हुजूर का साथ और कहा कि मैं उस वक्त तक नहीं खाऊंगा नहीं पीऊंगा जब तक के हुजूर को ना देखना अब वालदा परेशान वालदा परेशान कि मैं फिर खुद ही फरमाया कि फलां के पास जाओ वो आपको हुजूर का बताएंगे पहले पता किया हुजूर कहां हैं। रात के अंधेरे में हुजूर के पास लेकर के गई हुजूर से गले मिले जब हुजूर को देखा कहा अब मेरे सारे जख्म ठीक हो गए सब सब जख्म ठीक हो गए ये इश्के रसूल है फनाश रसूल है सारी जिंदगी किसी भी मौके पर सारी जिंदगी किसी भी मौके पर हुजूर की राय से अलग नहीं हुई जो हुजूर की राय वही सिद्दीक़ अकबर की राय जो हुजूर की ख्वाहिश वो सिद्दीक अकबर की ख्वाहिश अल्लाह अकबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में अल्लाह पाक ने जब फरिश्तों ने अल्लाह पाक से ये कहा क्या आप ऐसे इंसान को खलीफा बनाना चाहते हैं ऐसे कौम को वह तस्फी कुद्दीमा जो जमीन में खून बस बहाएंगे नह उन्होंने सब भी हो भी बेहमद का वनोक हम आपकी तस्वीर और तहमीद करने वाले काफी नहीं अल्लाह पाक ने फरमाया मैं बेहतर जानता हूं अल्लाह पाक ने हजरत आदम सलाम की आमली तौर पर सारी मखलूक के सामने अजमत को जाहिर करने के लिए सबको कहा आदम को सहीदा करो आदम को सईदा करो जब आदम को सईदा करवाया तो सबको पता चल गया कि हजरत आदम आला है जब भी तो अल्लाह ने हमें उनको सईदे का हुक्म दिया है यह अमली तौर पर हजरत आदम, आदम की आजमत का ऐलान करवाना था कि समझो आदम की आजमत क्या है यहां अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबाए कराम में सिद्दी के अजमत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अजमत को अमली तौर पर जाहिर करने के लिए अपनी मौजूदगी में बता दिया कि के अकबर मेरे मुसल्ले पर आप आ जाओ मेरे मुसल्ले पर आ पाओ इमाम आगे होते हैं मुक्तदी पीछे होता है इमाम से आगे कोई नहीं होता इमाम सबसे आगे बता दिया कि सिद्दी के अकबर सबसे आगे है अगर नबुवत और रिसालत के बाद कोई और ऐसा होता तो नबी अपने हाथों से मुसल्ले पर उसी को खड़ा करता उलमा ने लिखा है एक मरतबा ऐसा भी हुआ हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू बकर से कहें नमाज पढ़ाए हस अबू बकर अभी तशरीफ नहीं लाए हस उमर रजी अल्लाह तुम मौजूद थे उन्होंने खादम ने हजरत उमर से कह दिया कि सिद्दी के अकबर है नहीं आप नमाज पढ़ो उमर रजियाल्ला नमाज शुरू की ऊंची आवाज थी हजरे में हुजूर को आवाज फरमाया नहीं अल्लाह सिद्दी के अकबर के अलावा किसी और को कबूल नहीं कर रहे अल्लाह और उसका कबूल नतीजा तन सिद्दी अकबर आए आकर के नमाज शुरू की उमर रजी अल्लाह को नमाज खत्म करना पड़े सद्दीक अकबर रजी अल्लाह का मकाम है और ये बाईस जमातानी को सैदनाथ सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तुका योम वफात है देखें होना तो ये चाहिए हम मुसलमान हैं और इस्लामी रियासत है हमारा पाकिस्तान यहाँ मीडिया हमारा बस और कामों से फुर्सत नहीं है इस मीडिया के ज़रिए से इन बुजुर्ग शख्सियात के हालात और इनके कारनामे इनकी खिदम और दीन के लिए इन्होंने किस तरीके से कुर्बानियां दी ये इसको उजागर किया जाए ताकि हम मुसलमानों में एक शौर पैदा हो और पता चले कि हमारे बड़ों ने क्या किया हम किन की औलाद हैं हम किन के नक्शे कदम पर चलने वाले हैं लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि और लोग जो हैं जो ना नबी हैं, ना सिहाबी हैं उनके नामों पर तो छुट्टी और चर्चा हो रहा है लेकिन नहीं है तो हमारी इन मुख्तर शख्सियात का नहीं है अल्लाह ताला हमें इन शख्सियात को फॉलो करने की और इनकी इक्तदा करने की तोहफे का ताफरमाए इनकी जिंदगी को सही मानों में अपने लिए मशाला राह बनाने की तोहफे का ताफरमाए